وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ توحید اور منہج اور عقیدے کے تعلق سے بہت ساری باتیں ہمارے سامنے ہیں. گزشتہ درسوں میں ہم نے ان سے متعلق بہت ساری باتیں سنی. آج کے اس درس میں اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہمارے سامنے ایک سوال کا جواب ہے جو شیخ نے دیا ہے. کہ سوال یہ تھا کہ آج کل نوجوانوں کے درمیان یہ بات پھیلی ہوئی ہے کہ نقد اور تردید میں موازنہ نہ کرنا ضروری ہے. چنانچہ ان کا کہنا یہ ہے کہ جب آپ کسی آدمی پر اس کی بدعت کے سلسلے میں نقد کریں, کوئی بھی آدمی بدعت ایجاد کرتا ہے تو اس پہ ہم تنقید کرتے ہیں, نقد کرتے ہیں اور اس کی غلطیاں بتائیں, ضروری ہے. کوئی بھی آدمی اگر دین میں کوئی نئی بات بدعت ایجاد کرتا ہے تو آپ اور میرا بحیثیت مسلمان یہ فرض ہے کہ ہم لوگوں کو بتائیں کہ یہ غلطی کر رہا ہے, یہ بدعتی ہے اور یہ بدعت کا کام ہے. تو یہ ضروری نہیں ہے. کیا یہ ضروری ہے کہ اس کی بدعت پر اعتراض کرنے کے ساتھ ساتھ اس کی خوبیوں اور اچھائیوں کا بھی تذکرہ کریں؟ یہ چیز انصاف اور موازنہ کے طور پر مطلوب ہے. تو مطلب بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ایک غلطی ہے تو کیا ہوا, ان کے اندر بہت ساری خوبیاں ہیں, بہت ساری کتابیں انہوں نے لکھی ہیں, بہت ساری خدمات ان کی ہیں, یہ غلطی کی بنیاد پر کیسے ہم ان کی خدمات بہت ساری خدمات پر پانی پھیر سکتے ہیں؟ تو جہاں ان کی بدعت کو ہم آشکارا کریں گے, ظاہر کریں گے, ان کی خوبیوں کو بھی ہم بیان کریں گے کہ انہوں نے اتنی کتابوں کا ترجمہ کیا, ایسی ایسی کتابیں لکھی. کیا یہ نقد کا منحج صحیح ہے؟ کیا ضروری ہے کہ بدعت کو بتانے کے ساتھ ساتھ خوبیوں کا بھی ذکر کرے؟ اور کیا کسی پر نقد کی صورت میں, یعنی ضروری نہیں ہے کہ صرف ان کی بدعت کو ہم بتا دیں, ان کی خوبیوں کا تذکرہ نہ کریں؟ دونوں چیزیں ہمارے سامنے ہیں. تو اس مسئلہ کا جواب اس سے پہلے بھی ہمارے سامنے گزر چکا ہے, ہماری سمجھ میں آ چکا ہے کہ ہرگز ہم اس آدمی کی خوبیوں کا تذکرہ نہیں کریں گے, ورنہ ایسا ہوگا کہ لوگ ان کی کتابیں پڑھنے لگیں گے, ان کی ویڈیوز دیکھنے لگیں گے. آج ہمارے ساتھ ایسی ہوتا ہے, بہت سارے ایسے ہیں جو میرے ساتھ بیٹھ کر, میرے سامنے ایک مشہور بدعتی ہے جو پڑوسی ملک میں رہتا ہے, اپنے آپ کو شیخ الاسلام پتہ نہیں کیا کیا کہتا ہے, تو اس کی ویڈیو بتاتے ہیں, دیکھو کتنا اچھا بولتا ہے. اب ہم کیا بولیں گے, کیا بولیں گے, تعریف کریں گے, ہاں ہاں اچھا بولتا ہے. تو اسے کہتے ہیں, اگر جس پر نقد کیا جا رہا ہے, جس پر نقد کیا جا رہا ہے اگر وہ اہل السنہ والجماعہ میں سے ہو اور اس کی غلطیاں ایسے مسائل میں ہوں جو عقیدے میں خلل نہ پیدا کرتی ہوں, تب تو ٹھیک ہے, عقیدے میں اس کے بعد مسائل سے گڑبڑ نہیں آتی ہے, تب تو ٹھیک ہے, اس کی خوبیاں نیکیاں ذکر کی جائیں گی, بشرطے کہ وہ آدمی اہل السنہ والجماعہ میں سے ہو. بہت سارے لوگ, ایک مخصوص سال میں ایک موقع ایسا آتا ہے کہ بہت سارے لوگ, وہ پگڑی والے ایک ہوتے ہیں رافضی شیعہ, ان کی ویڈیوز سرکولیٹ کرتے ہیں, ہر سال وہ آتا ہے واٹس اپ میں اور لوگ بڑے تعریف کے ساتھ ذکر کرتے ہیں, بولتے ہیں واہ واہ کیا بولا انہوں نے, کیسے تقریریں کرتے ہیں, بولا کہ وہ اہل السنہ والجماعہ میں سے نہیں, اہل السنہ والجماعہ میں سے نہیں ہے. اگر وہ اچھی آواز میں قرآن بھی پڑھتا ہے تو ایسے شخص سے بھی ہم ہوشیار ہونا چاہیے, پتہ نہیں کیسے اس کی تفسیر کرتے.
तो इसीलिए कहते हैं और उसकी लफ्जिशों को उसकी नुसरत सुन्नत में डुबो दी जाएगी। अगर उसकी गलती होती है और वह अहले सुन्ना वल जमा में से है तो, और उसकी गलती भी ऐसी है उससे तौहीद में कोई गड़बड़ नहीं आती है, तो चलो हम उसे उसकी गलतियों का उसकी अच्छाइयों का जिक्र करेंगे। लेकिन अगर वो काबिले नक़द शख्स यानी जिसकी गलतियों को आप लोगों के सामने बयान कर रहे हैं, जिस पर आप तंकीद कर रहे हैं, वो मुगिल है, अहले वलालत गुमराह लोगों में से है, और मुनहरिफ अहले इनहिराफ और तबाहकुन या मशकूक अफकार और नजरियात रखने वालों में से हो, तो ऐसे शख्स की नेकियों का जिक्र करना जायज नहीं है। ऐसे शख्स को हमें नहीं कहेंगे कि बड़े अल्लाह वाले हैं, बड़े नेकोकार हैं, ऐसी बात हम नहीं कहेंगे। अगर उसके पास नेकियां हो तो, अगर वाकई उसके पास नेकियां हो, क्योंकि ऐसा होगा कि हमारी उसकी नेकियों के जिक्र करने से लोग धोखा खा जाएंगे, लोग उसके बिदाती होने को नहीं समझेंगे, उसके खुराफी होने को नहीं समझेंगे, या उसके हिजबी होने के बारे में अच्छा गुमान रखेंगे। क्या हुआ? खुराफी हुआ तो क्या हुआ, बिदाती हुआ तो क्या हुआ, हिजबी हुआ तो क्या हुआ, बड़ा नेक है, अल्लाह वाला है, लोग उससे हुस्न ज़न करेंगे, लोग उससे उसकी तरफ दिलों को फेर देंगे, तो और नतीजा इस गुमराह या बिदाती या हिजबी आदमी के बातिल अफकार और नजरियात को भी कबूल कर लेंगे। बहुत बड़ी बात है, बहुत जरूरी बात है। आज हमारे साथ ऐसे होता है, हमने सर्वे किया है कि लोग किसके वीडियोस देखते हैं ज्यादा, तो हमें पता चला कि जो लोग जबान चबा चबा के बोलते हैं, जिनके पास इल्म की गहराई नहीं होती है, या उनमें से अक्सर ऐसे लोग हमको मिले जो बिदाती हैं, जो बिदाती हैं या खुराफी हैं, ऐसे लोगों की वीडियो ज्यादा लोग देखते हैं। अब उनको इससे कोई वास्ता नहीं है कि बोलने वाला कौन है, बोलता अच्छा है, बोलता अच्छा है, इस मामले में आदमी को थोड़ा सा इल्म वाला बसीरत वाला होना चाहिए, उलमा की सोहबत में रहना चाहिए। अल्लाह तबारक तआला ने काफिरों मुजरिमों और मुनाफिकों की तरदीद फरमाई है और उनकी अच्छाइयों का सरे से जिक्र नहीं किया है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में कहा, तब्बत यदा अबू लहब व तब, अबू लहब के हाथ टूटे। अब लोग बड़े जोर से अबू लहब की अच्छाई का तस्करा करते हैं, बहुत सारी यानी वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पैदा हुए तो उसने अपनी लौंडी कहा कि उसकी खिदमात का तस्करा किया। इसके अलावा कुरान में बहुत सारी मिसालें हैं, अल्लाह ताला ने यहूदियों और काफिरों मुशरिकों का तस्करा किया तो उनकी अच्छाइयों का तस्करा, यानी काफिरों और मुशरिकों का तस्करा किया तो अच्छाइयों का तस्करा नहीं किया। और ये बात भी हमारे समझ में आना चाहिए कि अच्छाइयों से कोई खाली नहीं होता है, बहुत सारे लोगों के पास अच्छाइयां होती हैं, अच्छाइयां तो ईसाइयों के पास भी हैं। हम लोग देखते हैं कि आज जिस मुआशरे में हम जीते हैं, ईसाइयों के पास कैसी कैसी अच्छाइयां हैं, कैसे कैसे उनके पास अच्छाइयां हैं, कैसे कैसे वो लोग खिदमात कर रहे हैं, वो आंखों का मुफ्त इलाज करते हैं और हॉस्पिटल खोले हुए हैं और बेकसों मजबूरों को सहारा देते हैं, उनके पास बहुत सारी अच्छाइयां हैं। तो इसीलिए कहते हैं, तो जो लोग मुआजने के कायलीन के कायदों के मुताबिक अगर आप कहते हैं कि किसी पर हम नकद करते हैं तो मुआजना होना चाहिए, उनकी अच्छाइयों का भी तस्करा होना चाहिए, तो आप ऐसा करें, काफिरों की अच्छाइयों का भी तस्करा करें, वो भी लंगर लगाते हैं, वो भी गरीबों को खाना खिलाते हैं, वो भी कपड़े पहनाते हैं, उनके पास भी बहुत सारी खिदमात हैं, उनका भी आपको तस्करा करना चाहिए। तो कोई अकलमंद ये बात नहीं कह सकता कि मुआजने का यह मतलब है कि किसी की बिदात को बयान कर रहे हैं तो उसकी अच्छाई को बयान करें। तो चलिए हम देखते हैं कि सलफ सालेहीन का इस सिलसिले में क्या मनहज है नकद के सिलसिले में। तो कहते हैं
किसी पर नकद नकद किसी पर ये करते हैं, किसी की बुराई को किसी की बिदात को अगर आप बताते हैं तो उनकी अच्छाइयों का जिक्र नहीं किया जाएगा। किसी की बिदात को आप बताते हैं तो ये नहीं कहेंगे कि वो बड़े अच्छे आदमी, हरगिज उसकी अच्छाइयों का तज़किरा नहीं किया जाएगा। अगर उन्होंने अच्छाइयों का जिक्र भी किया है तो इस एतबार से कि उसे धोखा न खाया जाए। बहुत सारे हैं कभी कभार कभी किसी खास मौजू पर तकरीर कर लेते हैं ताकि लोग धोखा खा लें कि ये पक्के सुन्नी हैं, सुन्नत के मुहाफिज हैं। तो इसीलिए कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्ना मिन दीहि हादा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस आदमी की तरफ इशारा करके फरमाया इसके नस्ल से कुछ लोग पैदा होंगे, यक इन विहादा कौमन ऐसे लोग पैदा होंगे यकरऊन अल कुरान ला युजावजु हनाजरहुम, वो कुरान पढ़ेंगे लेकिन उनका कुरान उनके हलक से नीचे नहीं उतरेगा। अल्लाह अकबर। आज हम लोग देखते हैं कभी लोग वीडियोस फॉरवर्ड करते हैं, हाँ ईरान के बहुत सारे कुर्रा हैं ऐसी आवाज दिलकश आवाज में अजान देते हैं, ऐसी खिरात पढ़ते हैं झूम झूम के कान पे हाथ लगा के, हाँ और लोग उसे फॉरवर्ड करते हैं यमरकून मिन दीन मुरूक सहम मिन रम्या, वो दीन से ऐसे निकल जाएंगे जैसे तीर शिकार से निकल जाता है, तीर जब निकलता है तो वापस आता नहीं है, तीर जब तरकश से निकलता है तो वापस आता नहीं है। तो कहा कि ये लोग दीन से ऐसे निकलेंगे यमरुकून मिन दीन मुरूक सहम मिन रम्या यक्तुलून अहल इस्लाम व यदउन अहल अवसान, ये लोग मुसलमानों को कत्ल करेंगे और बुत परस्तों को छोड़ेंगे। لئن انا ادركتهم لاقتلنهم قتل عاد, सही बुखारी की हदीस है, अगर मैं उन्हें पाऊंगा तो मैं कौम आद की तरह उन्हें कत्ल करूंगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है। एक और दर्स में अल्लाह के एक और हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया है يحقر احدكم صلاته مع صلاته وصيامه مع صيامه, सही बुखारी की हदीस है। तुमने का कोई शख्स उनकी नमाज के बिलमुकाबिल अपनी नमाज को और उनके रोजे के मुकाबिल अपने रोजे को हकीर समझेगा। वो लोग कहेंगे कि अरे आप लोग क्या नमाज पढ़ते हैं, हम लोग देखो कितनी लंबी लंबी नमाजें पढ़ते हैं, आप लोगों के रोजे कैसे हैं, हमारे रोजे कैसे हैं, हकीर समझेगा। तो कहते हैं ऐसे लोगों की जब बिदअतों को बयान करें तो उनकी अच्छाइयों का जिक्र हम हरगिज नहीं करेंगे और जाहरी आमाल को लेकर धोखा नहीं खाएंगे। सलफ सालहीन ने इस माने को समझाया, सलफ सालहीन ने इस माने को समझा, उसे अपनी जिंदगी में आमली तौर पर बरता, बल्कि ये उनका मनहज बन गया, उन्होंने अपने सीने में इसको उतार दिया। तो उस जमाने में किसी बिदाती को बिदात करने की हिम्मत नहीं होती थी, जो भी बिदाती मिल जाता था खुलकर उसकी नक्त करते थे और उसके बताते थे कि कैसा बिदाती है। तो चुनाचे इसी बुनियाद पर इमाम अहमद रहमहुल्लाह लफ्ज की बाबत कहने के सबब कराबीसी को साकित करार देते हैं, फरमाते हैं कि मैंने अपने वालिद को कहते हुए सुना जो कहे मेरा कुरान को बोलना मखलूक है। तो खल्क़े कुरान का बड़ा मसला चला था, तो निहायत बुरी और फजूल बात है और जहमिया का अकीदा है। मैंने अर्ज किया हुसैन कराबीसी भी यही बात कहते हैं, तो क्या कहा उन्होंने, इमाम अहमद रहमतुल्लाह के बेटे ने कहा अपने बाप से जब कहा कि इमाम कराबीसी भी बात कहते हैं खल्क कुरान वाली, तो इमाम अहमद ने कहा तू फरमाया
कहते हैं तो उन्होंने फरमाया, इमाम मोहम्मद ने फरमाया, खबीफ झूठ बोलता है। यानी कहा कि चलो बड़े आदमी हैं, क्या करो उसे खत्म कर दो, जरा कॉम्प्रोमाइज, ऐसा नहीं कहा। बात गलत आई, किसी ने भी कहा, खुलकर कहा अल्लाह उसे रुस्वा करे, खबीफ झूठ बोलता है, अल्लाह उसे रुस्वा करे। इमाम अहमद रहमहुल्ला ने हारिस खारिज, इमाम अहमद रहमहुल्ला ने हारिस मुहासबे के बारे में इससे भी सख्त बात कही, चुनाचे उसके बारे में अली बिन अबू खालिद बतलाते, कहते हैं मैंने इमाम अहमद से कहा कि ये शेख जो हमारे साथ मौजूद थे, मेरे पड़ोसी हैं, मैंने उन्हें एक शख्स से मना किया है, उनकी ख्वाहिश है कि उसके बारे में आपकी जबान से सुन लें, यानी हारिफ कसीर, हारिफ मुहासबी के बारे में आपने मुझे उसके साथ बहुत सालों से देखा था, तो मुझसे कहा था उसकी मजलिस में बैठो ना उससे बात करो। क्या मतलब? बिदाती के साथ भी नहीं बैठना, उसकी मजलिस में भी नहीं जाना, तो उसकी मजलिस में बैठो ना उससे बात करो। तब से आज तक मैंने उससे बात नहीं की, लेकिन ये शेख उसकी मजलिस में बैठते हैं तो आप उसके बारे में क्या राय फरमाते हैं? इतना सुनना था कि मैंने देखा कि इमाम अहमद रहमहुल्लाह का चेहरा लाल हो गया, उनकी रगें और आंखें फूल गईं। मैंने उन्हें कभी ऐसा नहीं देखा था। फिर झटक कर कहने लगे, वो शख्स अल्लाह ताला उसे कैफर किरदार तक पहुंचाए, उसे वही जानता है जो उसके अंदरूनी हकायक से वाकिफ और आगा है, उसे छोड़ दो, उससे दूर रहो, उससे दूरी इख्तियार करो। तो मालूम यह होता है कि बिदातियों के नरगे से बचना चाहिए, उनकी सोहबत में नहीं बैठना चाहिए। तो कहते हैं कि उसकी मजलिस में मगाजली, याकूब और फुला फुला बैठा करते थे, जिन्हें उसने जहन बिन सफवान की राय का दिलदाह बना दिया, जिसके सबब वो हलाक व बर्बाद हो गए। जितने लोग उस मजलिस में जाते थे सबके सब क्या हो गए? हलाक व बर्बाद हो गए। तो शेख ने उनसे कहा, अय अबू अब्दुल्ला, वो हदीस रिवायत करते हैं, क्या बोले, हदीस के रावी हैं, बड़े संजीदा और खुशोमन है, उनकी हालत ऐसी है, उनकी हालत ऐसी है। ये सुनकर अबू अब्दुल्ला सख्त गजबनाक हुए और कहने लगे, उसका खुशु और नरम मिजाजी तुम्हें धोखे में न डाले, और कहने लगे उसका सर नीचा करने से धोखा न खाना। कभी लोग क्या करते हैं, सर नीचे झुका के चलते रहते, नहीं? क्या ऐसा लगा जैसे उन पर अब क्या है? तो हजरत उमर ने मना किया रबी अल्लाह, एक नौजवान ऐसे ही जा रहा था, कहा तू बीमार है, हा? तो आदमी क्या करे, जरा एकदम अकड़ कर नहीं, जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलते थे, क्योंकि वो बड़ा बुरा आदमी है, उसे वही जानता है जो उसके अंदरूनी हकायक से वाकिफ है, इससे बात ना करो, उसकी कोई इज्जत नहीं है। क्या वो हर वो शख्स जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस बयान करे, हालांकि वो बिदाती हो, तुम उसकी मजलिस में बैठोगे? कोई भी आदमी हदीस बयान करता है तो क्या उसकी मजलिस में हम बैठेंगे? नहीं, बिल्कुल नहीं। वो किसी इज्जत और तकरीम का मुस्तहिक है, न उसकी आंख को ठंडक मिल सकती। तो इसी तरह आइम्मा सलफ रहमहुल्लाह, जहमिया, मुतजिला और दीगर गुमराह लोगों की भी तरदीब करते थे। ये जो गुमराह फिरके थे, इन सब की ये लोग तरगीब करते थे। तो इसीलिए यहां शेख ने लिखा है, मैं कहता हूं, शेख जो शरह करते हुए किताब में लिखते हैं, मैं कहता हूं भला वो नाम निहाद इंसाफ इमाम अहमद रहमहुल्लाह के यहां कहा, उन्होंने उस जमाने के जो बड़े बड़े अहादीस के रुआत, बड़े बड़े इमाम माने जाते थे, चाहे वो कराबीसी हो या मुहासबी हो, उनकी अच्छाई का जिक्र नहीं किया। उनके पास ऐसा इल्म था कि वो इल्म के समंदर थे,
तो आज हमारा क्या हिसाब, हम लोग तो लैपटॉप के मौली ना, तो क्या सोहेल साहब आज हमारा क्या हिसाब है? ये लोग तो क्या थे, इल्म के समंदर थे, अगर उनसे बिदात सरजद हुई, उनसे खुराफात हुई, तो उनका इल्म का, उनकी अच्छाई का तज़किरा नहीं किया, तो जैसा कि उनकी सीरत में मौजूद है, अल्लाह ताला इमाम अहमद इब्न हंबल रहिमहुल्लाह पर रहम फरमाए, अगर हमारे इस जमाने में होते तो वो भी महफूज न रह पाते, उनको भी लोग क्या बोल देते, मुतशद्दिद हैं, एजेंट हैं, सेकुलरिज्म जो बोहतान लगाते हैं, हाँ वैसे बोहतान उनको भी लग जाते, जिनसे हिजबी फिरका परस लोग दलाइल से लाचार होने पर मुतहिम किया करते हैं, क्योंकि उन्होंने हवा परस्तों बिदातियों के साथ किसी किस्म की मुजामलत मुदाहनत और मनहजी तनासुल नहीं बरता, जहां गलती हुई उन्होंने बयान कर दिया कि गलती है। राफ़ी बिन अशरस रहमहुल्लाह फरमाते हैं, फासिक बिदाती की सजा यह है कि उसकी खूबियां जिक्र न की जाए, क्या नहीं की जाए, हरगिज हरगिज। मैं कभी देखता, लोग हैं इतने बड़े अलकाब लिखते, ये मस्जिद के कमेटी हैं, कमेटी के सदर हैं, फुला के सदर हैं, अरे वो बिदती है, उसका क्या हम जिक्र करेंगे, हाँ वह अहले सुन्नत वल जमात में से नहीं है, कुछ भी हो लेकिन वो इस काबिल नहीं कि उसके अच्छाइयों का जिक्र किया जाए। इसी तरह एक चीज हमारे पास बहुत जरूरी थी, फिरक के बारे में जानना था, हाँ फिरक के बारे में हमको जानना था, तो इस सिलसिले में एक चीज जो हमारे साथ थी वो क्या है, जहमिया, क्या है जहमिया, ये अस्मा व सिफात जहमिया, जिसके बारे में आता है कि अस्मा व सिफात इलाही के मुनकरीन का मारूफ बिदाती फिरका है जहमिया के ताल्लुक से। कभी आप पढ़े होंगे कि इससे पहले भी जहमिया के ताल्लुक से बहुत सारी बातें हमारे साथ आई थी। इस्लामी तारीख में सबसे पहले जिसने ये बात कही कि अल्लाह ताला हकीकत में अर्श पर नहीं, क्या नहीं, अर्श पर नहीं, और कुरान करीम की आयत तुम मस्तवा अलल अर्श, इसमें क्या है, अल्लाह ताला अर्श पर मुस्लिम, फिर अल्लाह ताला अर्श पर बुलंद हुआ, इसमें इस्तिवा बिमाना इस्तवला यानी काबिज हुआ है, वो जाद बिन दिरहम बिदाती है। जहमिया का असल लीडर कौन था, वो अच्छी तरह याद रख लें, क्या नाम था उसका, जाद, जाद जीम आइन दाल, जाद जाद बिन दिरहम। इसके साथ क्या पेश आया, तो देखिए, अमीर इराक खालिद बिन अब्दुल्लाह, खालिद बिन अब्दुल्लाह अलकसरी, वो इराक का गवर्नर था, उस वक्त के उलमा जो थे उसने उसे फतवा लिया, ये ऐसी ऐसी बातें करता है, कौन, जाद बिन दरहम, इसको क्या करना चाहिए, तो ईद उल अजहा की नमाज के वक्त मिंबर पर ईद का खुतबा दिया, मिंबर से उतरने के बाद अपने हाथ से कहा कि तुम अपने बकरे दबा करो, मैं इसे जबह करता हूं, तो गवर्नर ने खुद क्या कर दिया, उसको जबह कर दिया। 118 सन हिजरी में, तो इनकार सिफात का यह अकीदा जाद बिन दिरहम से उनके शाकिर जहम बिन सफवान समरकंदी ने हासिल किया। जाद बिन दिरहम का जो शागिर था जहम बिन सफवान, उसने अब आदमी मरने के साथ साथ बुराई उसकी गुमराहियां खत्म हो जाती हैं, लेकिन यहां गुमराहियां खत्म नहीं हुई, क्या हुआ, यहां उसके आने वाले ने सर जहां बिन सफवान ने, और खुरासान जो बस्ती थी उस अकीदे को खूब फैलाया, और कुछ लोग उसके पैरोकार हुए, और
हिंदुस्तान के बहुत सारे मारूफ फिलासफा दोहरियों से उसने मुनाजरा किया इस तौर पर कि उन्होंने उससे कहा तुम अपने रब जिसकी इबादत करते हो क्या वो दिखाई देता है। फिलासफा ने उससे पूछा कि जिसके रब की तुम इबादत करते हो क्या वो दिखाई देता है या सूंघा जा सकता है। सूंघा जा सकना मैंने कितने ये हैं इंसान की बॉडी में, पांच, हवा से खमसा, क्या बोलते हैं यू कैन टच, यू कैन टेस्ट, टेस्ट चख सकते हो, सुन सकते हो। कहा कि हवा, उन्होंने कहा क्या तुम जिस रब की इबादत करते हो क्या तुम वो दिखाई देता है या सूंघा जा सकता है या चखा जा सकता है या छुआ जा सकता है। उसने कहा कि नहीं। तो अब वो फिलासफा ने इसे कहा तो मतलब ये हुआ कि तुम एक ऐसे रब की इबादत करते हो जो है ही नहीं। अगर रब होता तो तुम उसे आंखों से देख सकते या छू सकते या सूंघ सकते या चख सकते। चुनाचे रब, उसने फिलासफा से जब ये बात सुनी तो वो खुद डाउट में पड़ गया। क्या हो गया, उसे खुद भी डाउट आ गया और 40 दिन तक नमाज ना पढ़ी। कोई और इबादत क्या करता, नमाज तक कितने दिन तक नहीं पढ़ा, 40 दिन तक। तो आखिर ऐसा हुआ कि आखिर में उसका दिल अल्लाह ताला की मोहब्बत से खाली हो गया, माबूद हकीकी से। तो शैतान ने उसके दिल में एक अकीदा डाला कि अल्लाह ताला सिर्फ एक मुतलक वजूद का नाम है, अल्लाह ताला बस एक वजूद का नाम है, लिहाजा उसने वजूद मुतलक तस्लीम किया। बोला कि एक है लेकिन उसकी किसी तरह की कोई सिफात नहीं, जैसे हम बोलते हैं अल्लाह अलीम है, खबीर है। बोला कि अल्लाह ताला वो बोला नहीं नहीं है लेकिन उसकी कोई सिफात नहीं, तमाम सिफात का इंतजार इनकार कर दिया। तो उसे हिशाम बिन अब्दुल मलिक के जमाने में सन 120 पर 8 में कत्ल किया गया, ये दूसरा था। 118 में कौन कत्ल हुआ, जाद बिन दिरहम। जहम बिन सफान कब, सफान कब हुआ, 128 में। इसी वजह से फिरका जादिया के बजाय जहमिया के नाम से मशहूर हुआ। असल में जाद बिन दिरहम इनका नाम दादा था, तो वो मरने के बाद जहम बिन सफवान ने संभाला तो ये फिरका जाद से ज्यादा जहमिया से मशहूर हुआ। मुअतज़िला, अशायरा और मातुरीदिया वगैरह बिदाती व अकलानी फिरके इसी जहमिया से पैदा हुए हैं। तो कहते हैं जहम बिन सफवान समरकंदी एक बिदाती गुमराह शख्स है, इमाम वहबी रहमतुल्लाह ने ये बात कही है। तो जहम बिन सफवान समरकंदी गुमराह बिदाती जहमिया फिरके का सरदार है, सिगार ताबईन के दौर में हलाक हुआ। मैं नहीं जानता कि उसने कोई रिवायत किया है, अलबत्ता बहुत बड़े शर व फसाद की क्या बीज बोया है। तो इस सिलसिले में कुछ बातें हमारे साथ हैं, इसको हम मुकम्मल कर लेते हैं। तो किस फिरके के बारे में हमने पढ़ा, जहमिया। इसका मुअस्सिस कौन था, जाद बिन जादिया, जाद बिन दिरहम। तो उसके बाद किसने संभाला, जहम बिन सफवान ने। तो इस सिलसिले में यहां कुछ बातों का इन्होंने जिक्र किया है कि ये बहुत जरूरी बातें हैं जिसको समझना जरूरी है। आजकल यही होता है, जहमिया के ताल्लुक से तो आपने अच्छी तरह समझ लिया है, और इसमें जहमिया के कुछ बिदात क्या क्या हैं, नुमाया बिदात जहमिया की क्या क्या हैं। तो उसके बाद उन्होंने जहमिया की तकफीर, जहमिया के लोग काफिर क्यों हैं, इसका भी इन्होंने बयान किया है। इंशाअल्लाह ये अगले दर्स में हम सुनते हैं, इसलिए कि बात लंबी है, उसे अगर हम कट करेंगे तो पूरा नहीं होगा।
बात लंबी है। जहमिया के अंदर क्या नुमाया बिदात हैं, तो कहा अल्लाह ताला के तमाम अस्मा व सिफात का इनकार। क्यों इनकार किया उन्होंने, जब उससे कहा गया कि तुम जिस रब की इबादत करते हो क्या वो सुनता है, क्या वो देखा जाता है, क्या वो चखा जाता है, क्या वो सूंघा जाता है, तो उसने कहा कि नहीं। तो तब कहा कि तुम ऐसे रब की इबादत करते हो जो है ही नहीं। तो उसने 40 दिन तक नमाज ही नहीं पढ़ी। तो उसने क्या किया, अच्छा है लेकिन उसकी कोई सिफात नहीं है, तो उसने सिफात ही का इनकार कर दिया। कुरान करीम मखलूक है, अल्लाह का कलाम नहीं है। इसी पर लेकर इमाम अहमद रहमल रहमहुल्लाह सताए गए, कोड़े मारे गए, जेल में डाले गए, बाद में चलकर एक अमल ईमान में दाखिल नहीं है, लिहाजा ये मुर्जिया भी है। सही गया। आज के जमाने में कौन बोलते हैं अमल ईमान में दाखिल नहीं है, आपको मालूम है शोएब साहब, आपको मालूम है मुझे? तो इंशाल्लाह ये बहुत तफसील तलब बहस है कि अमल ईमान में दाखिल नहीं का क्या मतलब सुनो। अगर एक शख्स सिर्फ ईमान लाता है, अगर वो अमल ही नहीं करता तो हम क्या बोलेंगे उसे? अगर ये लोग बोलते हैं कोई बात नहीं है जन्नती है, ईमान सिर्फ किसका नाम है? ईमान सिर्फ ईमान सिर्फ किसका नाम है? ये दिल के इसका नाम है। अगर अमल करे ना करे उसका वास्ता नहीं। तो इस मुर्जिया का भी है। तो इंशाअल्लाह इसके बारे में थोड़ा तफसील है, और इमामों में किसका ये भी, किसकी ये बात है वो भी हम आपको बताएंगे इंशाअल्लाह। आप जरा याद रखें सब पेज नंबर 157, किसे आप लिख लें कि ऐसा ना हो मंडे रिमाइंडर रख दें, 157 हमको पढ़ना है। तो इसका खास ख्याल रखें कि ऐसा ना हो कि हम भूल ना जाएं। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत करे। बहुत अच्छी अच्छी बातें थी, अल्लाह ताला हम सबको सही अकीदे पर कायम दायम रखे। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।